हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। तो आज मैं बताऊंगा चेस्ट एंड कोल्ड टैबलेट के बारे में। ये चेस्ट एंड कोल्ड टैबलेट है। इसमें साल्ट पाया जाता है सिट्रीजिन डाइहाइड्रोक्लोराइड। इसे हम नॉर्मली जुकाम में और सिर दर्द में और हमारी बॉडी में थोड़ा बहुत पेन होता है तो उसमें यूज़ करते हैं, और बुखार में भी इसे यूज़ करते हैं। जैसे पहला साल्ट है इसमें सिट्रीजिन डाइहाइड्रोक्लोराइड। ये एक एंटी हिस्टामिन ये एक एंटी हिस्टामिनिक ड्रग्स है, सिट्रीजिन डाइहाइड्रोक्लोराइड। जो ये साल्ट है ये किस में मदद करता है? ये जैसे सिम्टम होते हैं, एलर्जी सिम्टम होते हैं, जैसे हमारी आंखों में से पानी चलता है या नाक में से पानी चलता है या हमारी आंख में खुजली होती है तो उसे, या छींक होती है, छींकें आती हैं हमें छींकें आती हैं तो उसे ठीक करती है ये सिट्रीजिन डाइहाइड्रोक्लोराइड। ये हिस्टामिन रिसेप्टर को ब्लॉक कर देती है, जिसकी वजह से हमारी एलर्जी, जो भी हमारी बॉडी में एलर्जी होती है, वो एलर्जी ख़त्म हो जाती है। दूसरा साल्ट है फिनाइल फेराइन हाइड्रोक्लोराइड। ये फिनाइल फेराइन हाइड्रोक्लोराइड एक अल्फा-1 एड्रीनर्जिक एगोनिस्ट है, जिसमें यूज़ होता है, किस में यूज़ करते हैं हम इसे? जैसे हमारी नाक भर जाती है, जैसे हमारी नाक बंद हो जाती है, सांस नहीं आता है, तो उस कंडीशन में हम इस साल्ट को यूज़ करते हैं। और नीचे है पैरासीटामोल, जैसे हमारी बॉडी में पेन होता है, बुखार आता है, तो उसमें यूज़ करते हैं। तो इसमें 3 तरह के साल्ट से मिलके ये चेस्ट एंड कोल्ड दवा बनती है। जैसे हमारी नाक बंद होती है, जुकाम होता है, छींकें आती हैं या हमें बुखार आता है उसके साथ, तो उसके साथ हम चेस्ट एंड कोल्ड टैबलेट ले सकते हैं। सुबह शाम हम चेस्ट एंड कोल्ड टैबलेट लेने से हमारी बॉडी बिल्कुल ठीक हो जाती है। तो गाइज़, मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब करें।